हेलो फ्रेंड्स, ये ब्रेक पैड दिखाता हूँ मैं आपको SX4 गाड़ी के। ये SX4 गाड़ी के ब्रेक पैड ख़त्म हो चुके थे और इसकी ब्रेक पैड में ये पत्ती आवाज़ कर रही थी। ब्रेक पैड ख़त्म होने से पहले पत्ती आवाज़ करने लग जाती है। तो अब ये नए हैं ब्रेक पैड, नए बिल्कुल। इनमें माल देखिए कितना लेदर है और इसमें बिल्कुल ख़त्म है, बिल्कुल न्यूट्रल हो गई है। अब ये पत्ती कंपनी देती है, इससे आवाज़ आती है गाड़ी के अंदर। आवाज़ आने से मालूम चल जाता है कि इसमें ब्रेक पैड ख़त्म है या नहीं है।